बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे प्यारे भाइयों और दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम। आज मैं एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। आज मेरी वीडियो का टॉपिक है स्विफ्ट गाड़ी है जी, 1.3 इसका इंजन है जी। तो इस गाड़ी में क्या मसला है, कस्टमर पास खड़े हैं, इनसे पूछेंगे जी। तो गाड़ी में क्या क्या प्रॉब्लम हुई है जी? अस्सलाम वालेकुम। ऐसा हुआ है, गाड़ी मैंने ठीक ठाक बंद की है, जब दोबारा स्टार्ट की है इसको जी। गाड़ी में मिसिंग आई हुई है। अच्छा। और गाड़ी अभी इस सेट नहीं हो रही। नहीं मिसिंग इसका जो तो अच्छा, जब इसको गैस पे कन्वर्ट करते हैं ना, ये थोड़ा सा पटाखे मार के बंद हो जाती है गाड़ी। गाड़ी बैग लगाती है। बैग लगाती है और अच्छा। बंद हो जाती है गाड़ी। और पेट्रोल पे इस पे बिल्कुल पावर नहीं है, गाड़ी की पिक ही नहीं है अच्छा, और मिसिंग कर रही है गैस साथ। पर अभी बैग लगाती है और पेट्रोल पर इसकी पे ख़त्म हो पे गई है। ख़त्म हो गई है, तो गाड़ी गैस में पर मिसिंग आ गई है मिसिंग सब। आ गई है। तो आज देखेंगे जी किस चीज़ में प्रॉब्लम है। आज मेरा टॉपिक इस पर है, तो वीडियो को एंड तक देखना है ताकि मेरे दोस्तों को सही समझ आ जाए। और जिन दोस्तों ने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, सब्सक्राइब कर लें, साथ बेल के बटन को ज़रूर एंटर किया करें ताकि यार नई आने वाली वीडियो की अपडेट्स आपको आसानी से मिलती रहे जी। दोस्तों, EFI इंजन है जी 1.3, लेकिन इसमें इंजन 1.5 का डला हुआ है। तो गाड़ी में ये इशू है कि गाड़ी गैस पर गाड़ी बैक लगाती है, तो और उसके बाद जब पेट्रोल पर कन्वर्ट होती है तो गाड़ी की पेट्रोल पर पिक बिल्कुल ख़त्म हो गई है। तो इसमें देखेंगे किस चीज़ में प्रॉब्लम है। तो सबसे पहले हम गाड़ी को स्टार्ट करेंगे जी। स्टार्ट करो। बैग कन्वर्ट भी कर कन्वर्ट प्लस ये आपको आवाज़ आ रही है, तो ये किस तरीके से बैक लगा के गाड़ी बंद हो जाती है। तो सबसे पहले इसका रिक्लेनर ओपन करते हैं जी। तो इसकी जो जो चीज़ चेक करेंगे तो अपने दोस्तों के साथ ये चीज़ शेयर करेंगे जी। तो अगर इस तरह का गाड़ी में प्रॉब्लम आ जाए, अगर बैक लगाना शुरू कर दे तो किस चीज़ में प्रॉब्लम होगा। तो खोलना शुरू करते हैं। तो ये एयर क्लीनर वगैरह हमने उतार दिया जी। उतारने के बाद इसकी जो इसकी कोयलें लगी हुई हैं प्लग की, तो इनको भी हमने इसके स्क्रू 10 नंबर के हैं वो भी खोल लिए हैं। तो अब हम गाड़ी को स्टार्ट करेंगे। तो पहले नंबर जो गाड़ी बैक लगा रही है तो इसके एक एक प्लग चेक करेंगे जी, क्योंकि बैक उस वजह से लगाती है जब गाड़ी में पानी की सिम आ जाए या प्लग आपका काम ना करे। सिम की वजह से ज़्यादा करंट शॉर्ट होता है, इस चीज़ की वजह से ये गाड़ी में मसला आ जाता है, क्योंकि बैक बहुत ज़्यादा और प्लग इसका काम नहीं कर रहा, जिसकी वजह से ये गाड़ी में ये प्रॉब्लम है। हमने इसका अभी गाड़ी को स्टार्ट करके चेक करेंगे जी। तो देखते हैं कौन सा इसमें प्लग काम नहीं कर रहा। वैसे हमने इसकी कोयल वगैरह निकाली है, निकालने के बाद इसमें पानी की सिम थी। गाड़ी स्टार्ट करो। इंजन में वाइब्रेट ज़्यादा आ गया। ये इसका प्लग सही काम कर रहा है। और ये इसका सेकंड प्लग, ये देखें, ये हम इसको मुकम्मल निकाल रहे हैं लेकिन इंजन पर कोई असर नहीं पड़ रहा। करंट इसका कोयल सही निकाल रही है लेकिन इंजन में कोई वाइब्रेशन नहीं आ रही। तो इसका ये प्लग ओपन करेंगे जी, देखेंगे किस चीज़ में प्रॉब्लम है। क्योंकि गाड़ी हमने वैसे ये प्लग निकाला था कोयल, और इसमें पानी की मकदार थी, इसमें नमी थी, जिसकी वजह से गाड़ी ये बैक लगा रही है। इसका प्लग ओपन करके उसको भी चेक करेंगे जी। तो सलेंसर की कंडीशन भी आपको चेक करवा दूँ किस तरीके से ये मिसिंग कर रही है। ये आपको इसकी आवाज़ आ रही है, आवाज़ इसकी चेंज है जी। तो EFI गाड़ी में इस तरह का प्रॉब्लम आ जाता है। अगर इस तरह का
प्रॉब्लम आ जाए तो ये पहले आपने इसकी कवर वगैरह क्लीनर वगैरह उतार के आपने एक एक चीज़ इसकी चेक करनी है। चेक करने के बाद गाड़ी का प्लग भी चेक करेंगे जी। अगर उसके बाद मसला हल ना हुआ तो इसके इंजेक्टर के करंट वगैरह वो भी तरीकाकार अपने दोस्तों को बताऊँगा। प्लग को चेक करेंगे जी पहले। ये पानी आपको नज़र आ रहा है जी, ये देखें। तो इसमें पानी की जो इसमें सेम आ रही है जी, तो इसको अंदर से भी देखेंगे आया कि इसके हेड के अंदर प्रॉब्लम है या बाहर से इसके अंदर इसका कोयल वगैरह इसकी गीली थी सारी, तो बैक इस वजह से ये गाड़ी लगा रही थी। तो इसको सल्फ हल्का से लगा के चेक करते हैं जी। सल्फ लगाओ। इसका प्लग चेंज किया है जी। पानी इसमें से भी आ रहा था, लेकिन अंदर हेड का इशू नहीं है, इसमें नमी थी पानी की। तो ये देख सकते हैं। तो ये हमारी इस तरह मिशन ख़त्म हो गई है गाड़ी की। अब हम सिलेंसर को भी चेक कर लेते हैं जी। ये छोटा सा मसला आ जाता है, ये फाई गाड़ी हो इस तरीके से आप गाड़ी को चेक कर सकते हैं। इंजन कोई भी हो, 1.6 हो, 3 हो, 5 हो, कोई भी गाड़ी हो, जिस तरीके से अगर बैक लगाए तो ये चीज़ों में प्रॉब्लम आता है जी। ये आप देख सकते हैं, अब सिलेंसर किस तरीके से स्मूथ हो गया जी। तो पहले इसमें वाज इसकी चेंज थी, मिसिंग थी, तो प्लग हमने इसका चेंज किया और इसमें पानी की नमी थी जिसकी वजह से उसको क्लीन करके हमने इसको अभी सेट किया जी। तो अभी हम इसको गैस पर कन्वर्ट करके भी चेक करेंगे गाड़ी को, इसकी चीज़ें वगैरह इसकी फ़िटिंग करते हैं जी। तो ये हमारी फ़िटिंग सारी कंप्लीट हो गई है जी। तो इसको अब हम स्टार्ट करेंगे, फिर गैस पर इसको कन्वर्ट करके फिर चेक करते हैं ये इसका बैक का जो बैक पहले लगा रही थी। स्टार्ट करो गाड़ी। ये अभी गैस पर कन्वर्ट हो गई है जी। थोड़ा सा आगे पीछे करो गाड़ी को। गाड़ी हमारी बिल्कुल सेट हो गई है जी। तो ये इस तरह का प्रॉब्लम आ जाता है गाड़ी में, जब गाड़ी बैक लगाना शुरू कर दे तो ये चीज़ें चेक करनी होती हैं जी। तो जो भी मुझे टॉपिक मिलता है मैं इस पर कोशिश करता हूँ कि वीडियो बनाई, ताकि अगर मेरे दोस्तों की गाड़ी रास्ते में है, ख़राब है, तो वीडियो की मदद से आप इसको हल कर सकते हैं जी। हल्की सी रेस दो। ये आप सिलेंसर की भी कंडीशन देख सकते थे, क्योंकि पहले किस तरह की इसकी आवाज़ थी, तो अब आवाज़ बिल्कुल स्मूथ हो गई है। तो रात का टाइम है, ये गाड़ी रास्ते में ख़राब थी। तो अगर दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक किया करें, शेयर किया करें, ताकि मेरे और दोस्तों को भी इस चीज़ का फ़ायदा हो। जो मेरे दोस्त फेसबुक पेज पर वीडियो देख रहे हैं वो भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। अपना बहुत ज़्यादा ख्याल रखना है जी, दुआओं में हमें ज़रूर याद रखना है जी। अगली वीडियो तक मुझे इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़। चलो बंद करके लगाओ।